सास को बाहर से चिल्लाने की आवाज आई। सास, बहू कौन है बाहर? बहू, माँ जी भिखारी था, मैंने भगा दिया। सास गुस्से में, अरे कल मुही, मुझसे बिना पूछे ही भिखारी को भगा दिया, उसे जल्दी वापस बुला। बहू ने जैसे ही भिखारी को बुलाया, वह खुशी से भागा हुआ वापस आया। सास, सुन रहे भिखारी, इस घर की मालकिन मैं हूँ। खबरदार जो फिर से भीख मांगने आया, भाग यहाँ से।